तो ही गाइस, तो आप लोग कैसे हो दोस्तों। हमारा कीबोर्ड हो गया है खराब और हमें चाहिए था एक कीबोर्ड। तो हम ऑनलाइन अमेजोन पे चेक करने लगे, फिर हमें कम पैसे में बढ़िया कीबोर्ड दिख गया। ये अमेजोन हमें बढ़िया बढ़िया चीज ला के देता है। ये ANT एक्सपोर्ट का कीबोर्ड है और ये गेमिंग कीबोर्ड है। आप लोग इसे एडिटिंग भी बढ़िया कर पाओगे। इसका मॉडल नंबर है KM540। दोस्तों ये गेमिंग है फुल्ली और इससे आप लोग स्मूथली एडिटिंग भी हो जाएगी आपकी और ये बढ़िया काम करता है। आप लोग इसे गेम बच्चे से खेल सकते हो। वीडियो को लास्ट तक देखना, मैं आपको गेम भी इसमें खेल के दिखाऊंगा और इसमें वन टेप कैसे लगते हैं वो भी मार के दिखाऊंगा। हमने इसको अच्छे से अमेजोन पे चेक कर लिया। दोस्तों आप लोग अच्छे से अमेजोन को चेक कर ले, हमने घर पे मंगा लिया। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें भाई, सपोर्ट मी। दोस्तों ये हमारा कीबोर्ड है और ये फुल्ली गेमिंग है। दोस्तों ये अनलिमिटेड गेमिंग आपको करके दे देगा। ये बढ़िया है, RGB लाइट भी है। हम इसको कर लेते हैं फटाफट से अनबॉक्सिंग। हमें इसमें देखने को मिल जाता है एक कीबोर्ड, कुछ डॉक्यूमेंट्स मिल जाते हैं देखने को। भाई डॉक्यूमेंट्स को तो हम नहीं पढ़ पाए, फिलहाल हम कीबोर्ड को निकाल लेते हैं। साइड में हमारा रखा हुआ है माउस, माउस को निकालेंगे बाद में। वाह कीबोर्ड कितना प्यारा है भाई, क्या लुक दे रहा है। दोस्तों जरूर इसको मंगाना, मेरी तरफ से रेफर फुल करता हूँ और ये आपको बढ़िया से बढ़िया एडिटिंग में काम आ जाएगा। और दोस्तों जो है ना, ये हैंग लेग कुछ नहीं मारेगा। इसमें आप लोग टाइपिंग भी अच्छी कर सकते हो, इसमें टाइपिंग भी आपकी बढ़िया हो जाएगी। आपको 1 साल की वारंटी भी इसमें देखने को मिल जाएगी। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, मैं इसकी प्राइस भी आपको बताने वाला हूं। अब खोल लेते हैं अपने माउस को। दोस्तों इसमें माउस में आपको 6 बटन देखने को मिल जाएंगे। माउस को तेज या धीरे भी कर सकते हैं। आपको इसमें 6 बटन मिलेंगे कंट्रोल करने के लिए। माउस को आपको जैसे चलाना हो वैसे इसको कंट्रोल कर सकते हो। दोस्तों कीबोर्ड तो हमने अनबॉक्स कर लिया, हमने माउस भी अनबॉक्स कर लिया। ये रहा माउस पैड। दोस्तों माउस पैड माउस के लिए होता है बेस्ट, वो भी आपको भी दोस्तों पता है। दोस्तों इसकी ग्रिप बढ़िया है और क्वालिटी भी इसकी मुझे बढ़िया लगी। अब देख लेते हैं अपने कीबोर्ड को। दोस्तों आपको अलग अलग टाइप की इसमें लाइटें मिल जाएंगी देखने को। इसमें 15 कलर आपको RGB लाइट में देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों इसका कीबोर्ड भी जो ना मक्खन चलता है, इसमें लाइट भी आप चेंज कर सकते हो। दोस्तों आप दिखाएंगे आपको इसमें गेम प्ले, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। यह कीबोर्ड हमें सब डिस्काउंट लगा के 1300 रुपये का पड़ा है। दोस्तों अगर इसका लॉन्ग रिव्यू चाहिए हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।